मखनी लगा देगा। दो जी दो थोड़ा दो दिखाओ तेल लगा लो थोड़ा बस पानी खुला चाहिए। पानी जिसे ठंडा है यार, मतलब अरे चावल बन जाएंगे इससे पहले वो पहले क्या बना इतना नहीं, मैं अभी तक तो कितने काट दिए होते। अच्छा मैं खाना बनाने में इतनी एक्सपर्ट नहीं हूँ ना। अरे प्याज व्याज छीलना तब तक। तेल डालना है आपने। क्या बात कर रहे। अरे लिफाफे में ही धो सकता बंदा, पूरे बना देने हमने, छोड़ने थोड़ी है। देखो ऐसे पूड़ियाँ भी बन सकती हैं। हम पूड़ियाँ भी बना सकते हैं। हाँ ऐसे ले सबका लेना हो। दाल चलाएंगे कोई ना इतना महंगा फोन लेके दिया, कोई फायदा नहीं करेगी। ठीक है मेरे वो वाले डेड हो गए। नहीं लेके दिया किसी को फोन, इतना महंगा क्या फायदा, वीडियो बना रहा ले बड़ा चल जल्दी कर। कोई फायदा नहीं महंगा फोन लेके देने का भाई। आप लोग यार उधर से वीडियो बरन वहाँ पे भी लेने थे यार वीडियो, वहाँ से सुना। ये क्या इसमें क्या पड़ा है? अचार वहाँ पे अचार था ना खाना अभी। तो देख रही होगी क्या क्या पड़ा। इसमें नमक नहीं डाला, बदनाम डाला नमक। तेल का चाह चाहिए बस चाचू हो रहा फ्री अपन से। एक तो वो भी लानी पड़ेगी ना, ये निकालने हैं, उसी में कैसे निकालेंगे। अरे भैया हो गया ये अभी नहीं। एक प्लेट लाना एटलीस्ट, थोड़ा थोड़ा करके निकालो ना। डिस्पोजल ग्लास लाए जो। अरे सामान इधर ही ले आते हैं यार। ये नहीं यार, आग नहीं जलाती। वीडियो नहीं बना भाई। वीडियो में ये नहीं आता प्लेट खाली करके बैठी। ऊपर ऊपर नहीं ला, नीचे नीचे लग रही है कुछ कुछ। पहले इसको बदल ले। वीडियो का नहीं है बात से कर गया साइड। क्या बात है, कृषि में मेन रोल है। ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵਿਆਹ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਯਾਰ ਹੀ ਜਨਾਨੀਆਂ ਵਰਗੇ ਨੇ। देखी मेरी वीडियो, देखी मेरी देखी देखिए। मेरे को आईडी सामने रेडा लांदे। अब तो खाना बना ही लिया यार। प्लेट लानी चाहिए जो एक बार। न्यूट्री राइस प्लेट नहीं ना लाई, इसका ढक्कन नहीं ना, ढक्कन होता फिर तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ पानी बहुत डाला है। डाल दे वो डाल दे। बहुत है पानी, इतना पानी है। नहीं पर उड़ जाएगा ना यार, पता चला बाद में डालेंगे तो खराब हो जाएगा मामला। फिर डाल दे पानी, वो डाल दे। तुमने गाड़ी लॉक की थी? मैं बोल रहा हूँ की थी। ओ बड़ा पेड़ टक्कर खोल डाला। किसी ने फुकी हुई पर हवा की, ठीक है। नहीं इन्या तू भी यार क्या खा मिल गया हूँ। हथ बनाना कुछ नहीं। ये भी पट्टे काम करते यार। बस यार टूल खराब हो गया। छोटे करो इसको, लगा दे इसको जो होगा देखा जाएगा। ये इसका ढक्कन लगा दे ना, इसका ढक्कन नहीं आएगा ऊपर। ये हाँ नहीं हो जाएगा तो भाई। प्लेट नहीं है, यही है प्लेट। ये जल जाएगी यार, डिस्पोजल है तो जल जाएगी तो क्या फर्क पड़ेगा। इसमें चली जाएगी ना। हाँ इसमें जल जाएगी, प्लास्टिक है। अखबार दो ना, समझ रहे हो। तो ना आ गया, लाठी आ गया, तो ना भी आ गया। शेंज जैसा ना गई शेंज। मैं
नाटी आई है ना मैं घंटा बने ये बेचारे ना डबी है भरा। पहले ना उनको मैगी बनाई थी पता क्यों? मैंने दी 1 मिनट इधर आना कहाँ रखेंगे खाएंगे इसको पहले, बोला मैगी बाद में, पहले खा के उसके बाद देखेंगे मैगी। पहले ये वाला निपटाएंगे उसके बाद। मारना भाई तेरी नहीं है इंसान जान पानी था अभी कोई बात नहीं, नीचे नीचे मेरे को दे देना, कोई बात नहीं। मिक्स करके देंगे, आपको क्यों देंगे? सभी को। जितने जितने हो गया वो तो उतने खाएंगे। तब तक जल न जाए। नहीं जलेगा, दो तब उठाए गए, तब तक दे दो। गाड़ी मैंने वजह अंदर लगा दिया ना। एक और ऐसे ऐसे देते हुए हाथ की भी ले लो, अपने हाथ की। मैं तो खाते हुए ही लूंगा, देते हुए क्यों नहीं ले सकता। सुनील लो जनाब, कहाँ टेस्ट, चम्मच दो तेरे को? चम्मच भी है भाई अपने पास। कोई सिंचर की मजा आना हसना है ना, सिंचर मजा जो मजा इतने साढ़े करना है। साढ़े नाल रहोगे तो ऐश करोगे भी। हाँ उसमें पता नहीं क्या। कितने बंदे हैं? दो नो नो, एक तो काट देना। हाँ 8 दो ये वाले होगे, ये लो पकड़ो। ये उसको भी दो। शुरू करो शुरू करो, दो आप दो उठाओ ये दोनों। नहीं तो आगे आगे तक बढ़ सकते हैं। उठा लो, एक चम्मच तो निकाल के ले ले, इसको दे देना चम्मच, तो अपने लिए निकाल ले। अपने लिए निकालते हैं और बाकी छोड़ के इधर दे एक चम्मच। दो। ये ले लेना ब्रो, उठा ले, इसमें डाल दे, बस बस। और एक बच गया ना? हाँ कितने बचे हैं? तूने खा लिया अपना? मेरा ये उठा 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 साइड कर। ठीक है तो चले। हाँ एक दाना आजा जसू आजा, इसमें तो मैं गिर जाऊंगी। चावल तो देंगे ज्यादा लोग तो यही चाहते हैं कि ज्यादा। जसू तू क्या कर रहा है इधर? आया नहीं मैगी बाद में खाते, आ जल्दी आजा। चलो चक चक तो फिर बस मैं ऐसे ले लूंगा यार। मैं लेता हूँ आप खाना नहीं नहीं यार, ऐसे ले लूंगा। मेरा अभी वो आया होता ना, मैंने लाइनिंग स्टिक मेरे पास सब है। सेल्फी स्टिक मैंने पूरा वो मंगाया, वो नहीं होता। ये बनाई है मैगी हमने, और इसमें से अब हम सूप निकाल रहे हैं क्योंकि पानी ज्यादा हो गया। ये हमारे हैं शेफ मैगी वाले बनाने वाले, इनकी शक्ल देख लो। बस ठीक है अब ओके है। ठीक है, एक और करना है ना बहुत है वो निकालना है यार, बड़ा अभी तो क्योंकि इसमें निकाल, बस इसमें निकाल। पकड़ा है हाँ सुनिए, इसको पूरा नीचे रख दे। एक और गिलास रख दे, एक गिलास और रख दे ना। को भी देना। चले पकड़। मैगी बनाने का तरीका और खाने का तरीका। गैस वाली बस चल ठीक है, चलो इसको उठा के ले आ नीचे।